गर्मी के दिनों में बेबी पैरट की केयर करना सर्दियों के मुकाबले में ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बेबी पैरट डिहाइड्रेट हो जाता है, सुस्त पड़ जाता है, खाना पीना छोड़ देता है और उसकी बॉडी गर्म हो जाती है, या फिर उसको जो भी खिलाया जाता है वो मुंह से बाहर निकालना शुरू कर देता है, या फिर वो छींकना शुरू कर देता है और उसको नज़ला हो जाता है। ऐसे में हम उसे इधर उधर के मशवरों से ह्यूमन मेडिसिन देना शुरू कर देते हैं, जिसकी ओवरडोज से उसे बहुत नुकसान हो जाता है और वो मज़ीद बीमार होता चला जाता है।